ଆଜି ଆମେ ଡିସ୍କସ୍ କରିବା OSSSR ପେପର ରେଭିନ୍ୟୁ ଇନ୍ସପେକ୍ଟର RI 2021 ୟାର ମ୍ୟାଥମେଟିକ୍ସ ପାର୍ଟ ଆମେ ଡିସ୍କସ୍ କରିବା ଠିକ୍ ଅଛି। ଆପଣ ଟ୍ରାଏ କରନ୍ତୁ କି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଗୋଟିଏ ସିଟିଂରେ ଦେଖିଦିଅନ୍ତୁ, ଯଦି ଷ୍ଟାର୍ଟ କରୁଛନ୍ତି ପୁରା ଏଣ୍ଡ ଯାଏଁ ଦେଖନ୍ତୁ, ସବୁ କୋଶ୍ଚିନ୍ସ କଭର କରିଦିଅନ୍ତୁ। ଓକେ, ଯଦି ଆପଣଙ୍କର ଥିଓରି ପାର୍ଟ ୱିକ୍ ଅଛି ତାହେଲେ ଥିଓରି ପାଇଁ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲରେ ଭିଡ଼ିଓଜ୍ ଅଛି, ପ୍ଲେଲିଷ୍ଟ ଚେକ୍ କରିଦେବେ, ସେଠି ଆପଣଙ୍କର କନ୍ସେପ୍ଚୁଆଲ ସବୁ ଜିନିଷ କ୍ଲିୟର ହେଇଯିବ। ସବୁ ଜିନିଷର ପ୍ଲେଲିଷ୍ଟ ବନା ହେଇଛି, ଆରିଥମେଟିକ ବନା ହେଇଛି, ଆଲଜେବ୍ରା, ଯାହା ଦରକାର ଆପଣଙ୍କୁ ଚେକ୍ କରିପାରିବେ। ଆଉ ଯଦି ଥିଓରି ଆପଣଙ୍କର କ୍ଲିୟର ଅଛି, କନ୍ସେପ୍ଟ କ୍ଲିୟର ଅଛି, ତାହେଲେ ଟେଷ୍ଟ ପେପର ସଲ୍ଭ କରନ୍ତୁ। ଲେଟ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା। ପାର୍ଟ ବି, ମ୍ୟାଥମେଟିକ୍ସ, 100 marks। ଇଚ୍ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ କ୍ୟାରିଜ 2 marks, ମାନେ ଟୋଟାଲ 50ଟା କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଅଛି। 51ରୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରନା 100 ଯାଏଁ, ହେଲା। 51 କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ କ'ଣ ଅଛି? ଇଫ୍ ଅ ନମ୍ବର ଇଜ୍ ଇନକ୍ରିଜ ବାଇ 25% ଆଣ୍ଡ ଦେନ୍ ଡିକ୍ରିଜ ବାଇ 25%, ଫାଇଣ୍ଡ ଆଉଟ୍ ପରସେଣ୍ଟେଜ୍ ଇନକ୍ରିଜ ଅର୍ ଡିକ୍ରିଜ ଅଫ୍ ଫାଇନାଲ ଭାଲ୍ୟୁ ଅଫ୍ ଦି ନମ୍ବର। ଏଇଟା ଓରାଲ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ଟା ବୋଲେ ଏ ପ୍ଲସ୍ ବି ପ୍ଲସ୍ ଏ ବି ବାଇ 100, 25 - 25, ଏ ପ୍ଲସ୍ ବି ପ୍ଲସ୍ ଏ ବି ବାଇ 100। ଫାର୍ଷ୍ଟ ହେଉଛି 25 + -25 + 25 × -25 / 100। କ'ଣ ଆପ୍ଲାଏ କଲି? ଏ ପ୍ଲସ୍ ବି ପ୍ଲସ୍ ଏ ବି ବାଇ 100, ଏ ଦୁଇଟା ତ କ୍ୟାନସଲ୍ ହେଇଯିବ। 25 - 25, ଏଇ ପାର୍ଟଟା ଦେଖନ୍ତୁ, ଯେହେତୁ 25 × -25 ଅଛି ତାହେଲେ ବାହାରକୁ ମାଇନସ୍ ପଳେଇ ଆସିବ, ତାମାନେ 625 / 100, ହୁଇଚ୍ ଇଜ୍ -6.25, ହୁଇଚ୍ ଇଜ୍ ଡିକ୍ରିଜ୍ ଅଫ୍ 6 whole 1/4%, ହୁଇଚ୍ ଇଜ୍ ଅପ୍ସନ୍ ବି, ହେଲା। ଏଇଟା ହେଉଛି ମେଥଡ୍ 1। ମେଥଡ୍ 2 ଦେଖିବା। ମେଥଡ୍ 1 ଆପଣ ବୁଝିପାରିଲେ, ଏ ପ୍ଲସ୍ ବି ପ୍ଲସ୍ ଏ ବି ବାଇ 100 କଲେ, ଏସବୁ ପେନ୍ ପିକ୍ଚର ଦରକାର ନାହିଁ, ଆପଣ ସବୁ ମୁହଁ ମୁହେଁ କରିବେ, ହେଲା। ମେଥଡ୍ 2, ସେକେଣ୍ଡ ମେଥଡ୍ କ'ଣ? ନମ୍ବର ହେଉଛି ଫାର୍ଷ୍ଟ ଇନକ୍ରିଜ୍ ବାଇ 25%, ହେଲା। ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଇଙ୍ଗ ଫ୍ୟାକ୍ଟର କ'ଣ ହେବ? 1 + 1/4, ହୁଇଚ୍ ଇଜ୍ 5/4, ଇଣ୍ଟୁ ଡିକ୍ରିଜ୍ ଅଫ୍ 25%, 1 - 1/4 ହେଉଛି 3/4, ହୁଇଚ୍ ଇଜ୍ 15/16। ସୋ 15/16 ମାନେ କେତେ? 1 to କେତେ କମ୍ ଅଛି? 1/16 କମ୍ ଅଛି, ଠିକ୍ ଅଛି। ଡିକ୍ରିଜ୍ ଅଫ୍ 1/16, ହୁଇଚ୍ ଇଜ୍ 1/16 କେତେ? 6.25%, 6.25% ଡିକ୍ରିଜ୍, ବୁଝିପାରିଲେ। ଏଇଟା ହେଉଛି ମେଥଡ୍ 2। ତାପରେ ମେଥଡ୍ ନମ୍ବର 3 ଡିସ୍କସ୍ କରିବା। ଦୁଇଟା ମେଥଡ୍ ଆପଣଙ୍କୁ କହିଲି, ମେଥଡ୍ ନମ୍ବର 3 ଦେଖିବା, ଟିକେ ଏଇଟା ଇରେଜ୍ କରିଦିଏ। ତାପରେ ମେଥଡ୍ ନମ୍ବର 3, ମେଥଡ୍ ନମ୍ବର 3 କ'ଣ? ଧରନ୍ତୁ ନମ୍ବରଟାକୁ ମୁଁ 100 ମାନିଲି, 100ଟାକୁ ଫାର୍ଷ୍ଟ ମୁଁ 25% ବଢ଼େଇବି। 25 ବଢ଼େଇଲେ କେତେ ହେବ? ଡାଇରେକ୍ଟଲି 125 ହେଲା। 125ଟାକୁ ଏଇଠି କ'ଣ କଲେ ଆମେ? 25% ବଢ଼େଇଲେ। ତାପରେ 25% ମୁଁ ଡିକ୍ରିଜ୍ କରିବି, 25% କାହାକୁ? 125କୁ। କ୍ୟାଲକୁଲେସନ୍ କେମିତି କରିବେ ଦେଖନ୍ତୁ, କ୍ୟାଲକୁଲେସନ୍ କେମିତି ସ୍ମାର୍ଟ କ୍ୟାଲକୁଲେସନ୍ କରିବେ। 25% ଡିକ୍ରିଜ୍ କରିବି 125କୁ, 125ର 25%, 125 10% କେତେ ପିଲେ? 10%ଟା ହେଉଛି 12.5, ଡେସିମାଲ୍ ପଏଣ୍ଟ ଗୋଟେ ଲେଫ୍ଟକୁ ସିଫ୍ଟ କରିବ, ବୁଝିପାରୁଛନ୍ତି? ତାହେଲେ 12.5, ତାହେଲେ 20%ଟା କେତେ ହେବ? ଇଣ୍ଟୁ 2, 12.5 × 2 କେତେ? 25, ହେଲା। 25 ହେଉଛି 20%, ତାହେଲେ ୟା ହାଫ୍ଟା କେତେ ପିଲେ? 10ର ହାଫ୍ ହେଉଛି 5, ତାହେଲେ 5%ଟା କେତେ ହେବ? ୟାର ହାଫ୍, 12.5ର ହାଫ୍ଟା କେତେ? 6.25, ବୁଝିପାରିଲେ। ତାହେଲେ 20 + 5 = 25 ହେଇଗଲା। ତାହେଲେ କ'ଣ କରିବା? 125କୁ ମୁଁ ଡିକ୍ରିଜ୍ କରେଇବି କେତେ? 25, ଆଉ ତାପରେ -6.25। 25 ଡିକ୍ରିଜ୍ କଲେ ତ 100କୁ ପଳେଇ ଆସିବ, ଠିକ୍ ଅଛି। ତାପରେ ପୁଣି ଡିକ୍ରିଜ୍ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ 6.25, ତା ମାନେ 93.75 ହେବ। ଆରେ ବୁଝୁଛନ୍ତି ନା ନାହିଁ? 125ର 20% କେତେ? 25, 25 କମେଇଲେ 100କୁ ପଳେଇ ଆସିଲା, କିନ୍ତୁ ଆହୁରି କମ୍ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ 5%, ହୁଇଚ୍ ଇଜ୍ 6.25। 100କୁ ଆହୁରି 6.25 କମ୍ କରିବି, କେଉଁଠି ପହଞ୍ଚିବି? 93.75। ତାହେଲେ 100ରୁ ଆମେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଥିଲେ, ପହଞ୍ଚିଲେ 93.75, କେତେ କମିଛି ବିଲେ? 6.25, ବୁଝିପାରିଲେ। ସୋ ଅପ୍ସନ୍ ବି। ତିନିଟା ମେଥଡ୍ କହିଲି, ଫୋର୍ଥ ମେଥଡ୍ କ'ଣ? ଧରନ୍ତୁ ଫୋର୍ଥ ମେଥଡ୍ ଆପଣ କହିବି, ଟିକେ ଇରେଜ୍ କରିଛି ଏଇଟା। ଫୋର୍ଥ ମେଥଡ୍ ହେଉଛି, ଧରନ୍ତୁ ସକ୍ସେସିଭ୍ ଡିକ୍ରିଜ୍ ତ କହିଛି, ତାହେଲେ ଏଠି ଇରେଜ୍ କରେ। ଧରନ୍ତୁ କେତେ କହିଲା ଏଇଟା? ଫାର୍ଷ୍ଟ ବଢ଼ିଛି 25%, 25% ବଢ଼ିଛି ମାନେ କେତେ? 25% ହେଉଛି 1/4, ତାମାନେ ଯଦି ଇନିସିଆଲି 4 ଥିଲା, ଏବେ ହେଲା 5, ଏଇଟା ହେଉଛି ଇନିସିଆଲ ଭାଲ୍ୟୁ, ଏଇଟା ହେଉଛି ଫାଇନାଲ ଭାଲ୍ୟୁ, ଠିକ୍। ତାପରେ କ'ଣ ହେଇଛି? ଡିକ୍ରିଜ୍ ଅଫ୍ 25%, 25% ହେଉଛି 1/4, ତାମାନେ 4 ଥିଲେ, 4ରେ 1 କମ୍ ହେଲେ 3 ହେଲା। ତାହେଲେ ଯେହେତୁ ସକ୍ସେସିଭ୍, ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଏ କଲେ 16, ଏଇଟା ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଏ କଲେ 15, ତାହେଲେ 16ରୁ 15 କେତେ? 1/16 ର ଡିକ୍ରିଜ୍, ହୁଇଚ୍ ଇଜ୍ 6.25, ରାଇଟ୍। ସୋ ଅପ୍ସନ୍ ବି। ତାପରେ ମୁଁ ଆଉ ମେଥଡ୍ କହିବି, ଆହୁରି ମେଥଡ୍ କହିହେବ ଆପଣଙ୍କୁ, ବଟ୍ ଏଇଠି ଛାଡ଼ୁଛି ମୁଁ, ହେଲା। ତାପରେ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ନମ୍ବର 2 କରିବା। କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ନମ୍ବର 2 କ'ଣ କହିଛି? ଅ ପର୍ସନ୍ସ ପ୍ରେଜେଣ୍ଟ ଏଜ୍ ଇଜ୍ 3/5 ଅଫ୍ ଏଜ୍ ଅଫ୍ ହିସ୍ ମଦର,
मदर थ्री फिफ्थ ताहले पर्सन अच्छी आ मदर अच्छी राइट पर्सन से जो थ्री फिफ्थ अफ मदर सेज ताहले मदर जदि पांच है तो पर्सन तीन हम राइट आफ्टर एट इयर्स ही विल बी टू थर्ड अफ मदर सेज तमाने मदर जो तीन थिला सी हम टू राइट केते आफ्टर एट इयर्स तमाने ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड अप्लाय करिए देखो तीन इंटु तीन हूँ नौ पांच इंटु दुई दस नौ माइनस दस हूँ एक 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 वैल्यू के दुई इंटु आठ षोह आठ इंटु तीन चबीस षोह चबीस हूँ के माइनस कले आठ तो वन यूनिट वैल्यू हूँ एट पचार हाउ ओल्ड इज मदर आट प्रेजेंट आट प्रेजेंट मैंने दिस पार्ट सो पांच यूनिट वैल्यूटा के पांच इंटु आठ हूँ चालीस अप्सन सी को मेथड आप्लाय कल क्रस मल्टीप्लिकेसन मेथड आप्लाय कल नेक्स्ट मुव करिए क्वेश्चन नंबर 53 फाइंड द ग्रेटेस्ट थ्री डिजिट नंबर व्हिच व्हेन डिवाइडेड बाय 5 6 7 लीव्स रिमाइंडर ऑफ 3 इन ईच केस 5 6 एंड 7 एंको एलसीएम केते पिले 6 इनटू 7 होची 42 42 इनटू 5 सब गोडा को प्राइम अछि हैला सो 42 इनटू 5 केते 210 210 बट मत दरकार ग्रेटेस्ट थ्री डिजिट नंबर हैला 210 रो ग्रेटेस्ट मल्टीपल कोन माने थ्री डिजिट 4 into 4 कले केते होची into 4 कले 840 होची into 5 कले कोन 4 डिजिट नंबर हे जीवो तो एटा होची ग्रेटेस्ट 3 डिजिट नंबर हला मल्टीपल ऑफ 210 कहि छी लीव्स रिमाइंडर 3 3 रो रिमाइंडर माने प्लस 3 करिया प्लस 3 कले 843 ऑप्शन सी क्वेश्चन नंबर 34 अ ट्रेन रनिंग एट स्पीड ऑफ 60 किलोमीटर पर आवर क्रॉसेस सिंगल पोल इन 12 सेकंड फाइंड लेंथ ऑफ द ट्रेन लेंथ माने डिस्टेंस का पता डिस्टेंस आउ छी स्पीड इनटू टाइम स्पीड केते ऑप्शन रे सब देई छी आपन को मीटर रे ओके सो स्पीड हो छी केते देई छी पहिले 60 हला आउ टाइम हो छी आपन को 12 बट किलोमीटर पर आवर देई छी मीटर पर सेकंड माने 5 बाय 18 मल्टीप्लाई करिया सो 12 रे काटले केते हो छी 2 12 माने को 6 रे काटले 2 एटा 3 3 कले दिस इज 20 20 इंटू 2 40 40 इंटू 5 200 सो ऑप्शन डी ठीक नेक्स्ट मूव करिए क्वेश्चन नंबर 5 अ शॉपकीपर सेल्स टू आर्टिकल्स एट रुपीज 600 ईच मेकिंग अ प्रॉफिट ऑफ 20% ऑन फर्स्ट एंड लॉस ऑफ 20% ऑन सेकंड फाइंड नेट प्रॉफिट और लॉस ही मेक्स ओके ताने जो 600 टा इररिलेवेंट 600 टा होची जस्ट आपन कैलकुलेशन बढ़िया को केमती करिया फर्स्ट हो देखो केमती करू छी देखो गोटे हूँ आप सीपी इज टू एसपी फर्स्ट हूँ प्रॉफिट करुँ 20% 20% 1/5 तो जब 5 अच्छी एक प्रॉफिट है 6 सेकेंड आर्टिकल कौन लॉस ऑफ 20% माने 5 रु 4 ठीक अच्छे कही सेल्स टू आर्टिकल्स फॉर 600 इच ए सेंटेंस रो सिग्निफिकेंस कौन 600 इच माने दि जनकर सेलिंग प्राइस सेम ओके सेलिंग प्राइस सेम बट एटि 6 अच्छी एटि 4 अच्छे सेम करिया पड़ो तो 6 4 रे एलसीएम केते 12 सो 12 हवा माने एटा कोई भी 10 इज टू 12 आ एटा केते हि जीवो 4 अछि माने दिस इज 15 इज टू 12 त माने दिस इज 25 इज टू 24 राइट 25 इज टू दिस इज 24 बिले 25 रु 24 केते 1/25 1/25 बेटा केते परसेंट 1/25 इनटू 4 माने लॉस ऑफ 4% ऑप्शन ए क्वेश्चन नंबर 56 सैलरी ऑफ एक्स वाई जेड आर इन रेशियो 5:3:1 एक्स एंड वाई टुगेदर होती बाय व्हाट परसेंट इज सैलरी ऑफ एक्स मोर देन जेड ए लाइन टा ताले ए जिनसटा पूरा इररिलेवेंट करे ए पार्ट टा दरकार ही नहीं एटा होची खाली आपन को कैलकुलेशन बढ़िया दिया है यदि आपन 7200 को यूज करिवे सिंपल आपन कैलकुलेशन बढ़ियो दरकार ही नहीं कैना परसेंटेज पचार छी आपन को बारंबार थ्योरी क्लासेस बड़ा कर कहि छी परसेंटेज की रेशियो पचार छी एक्चुअल नंबर दरकार ही नहीं रेशियो रो काम होई जीवो रेशियो ऑलरेडी दिया है पचार छी कोन एक्स इज मोर देन जेड एक्स टा केते मोर देन जेड केते 1 रु 5 4 अधिका ऑन द बेस ऑफ 1 त 400% ऑप्शन डी ओरल क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 57 अ सम ऑफ मनी अमाउंट्स टू 7200 आफ्टर 6 इयर्स ओके एंड 9900 आफ्टर 9 इयर्स एट सेम रेट ऑफ सिंपल इंटरेस्ट फाइंड आउट रेट ऑफ इंटरेस्ट अगेन इट ओवरऑल क्वेश्चन 7200 टू 9900 डिफरेंस केते 2700 केते वर्ष रे 3 वर्ष रे 3 इयर्स से ताले पर इयर केते हबो 900 पर इयर ताले पर इयर मिलु छि 900 हला 900 रे इंटरेस्ट 6 वर्ष रे केते हि अमाउंट 7200 6 वर्ष रे
ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟ କେତେ ମିଳିଥିବ 9200 ପର୍ ଇୟର, ତାହେଲେ 6 ବର୍ଷରେ କେତେ ହେଇଥିବ 900 ଇଣ୍ଟୁ 6 ହେଉଛି 5400, 5400 ହେଇଥିବ 6 ବର୍ଷରେ, ହେଲା 6 ବର୍ଷରେ ଏତିକି ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟ ଆମାଉଣ୍ଟ ହେଉଛି 7200, 7200 ମାଇନସ 5400 କେତେ ହେଉଛି, ତାହେଲେ ପ୍ରିନ୍ସିପାଲ ଆମର ଆସିଗଲା 1800। କେମିତି ହେଲା 1800, ଆମାଉଣ୍ଟରୁ ମାଇନସ କରିଦେଲି ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟ, ହେଲା 1800 ହେଲା ଆମର ପ୍ରିନ୍ସିପାଲ, ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟ ହେଉଛି 900, ସୋ 900/1800 କେତେ 1/2 ହୁଇଚ୍ ଇଜ୍ 50%, ଅପସନ୍ ସି। ଏଗେନ୍ ଏଇଟା ଓରାଲ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍, ପେନ୍ ପିକ୍ କରିବା ଦରକାର ନାହିଁ, ମୁଁ କରିଥାନ୍ତି ଏଇଟା। ନେକ୍ସଟ ମୁଭ୍ କରିବି, କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ନମ୍ବର 58। 5 to the power x - y ଏଇଟା ହେଉଛି ଏତିକି, 2 to the power ଏତିକି ହେଉଛି ଏତିକି, ଦିସ୍ ପାର୍ଟ ଆପଣଙ୍କୁ ଦିଶୁଛି, ଏଇଟା ଦିସ୍ ଇଜ୍ x - y, ଏଇଟା କେତେ ହେବ, 5 ର କ୍ୟୁବ୍ଟା ହେଉଛି 125, ତ ଦିସ୍ ଇଜ୍ 3। ଆରେ ବୁଝୁଛନ୍ତି ନା ନାହିଁ, 5 କ୍ୟୁବ୍ଟା ହେଉଛି 125, ତାମାନେ x - y ହେଉଛି 3। 2 to the power x + y ଟା ହେଉଛି 128, 2 to the power କେତେ 128, 2 to the power 7 ଟା 128, ତା ମାନେ x + y ଟା ହେଉଛି 7, ତାହେଲେ 2x ର ଭାଲ୍ୟୁଟା ହେଉଛି 10, x ଟା ହେଉଛି 5। ପଚାରିଲା କ'ଣ x ମାଇନସ୍ ହେଉ କି, ଏଇଟା ଯଦି 5 ହେଲା x ଟା, ତାହେଲେ y ଟା କେତେ ହେବ, y ଟା ହେବ 2, ତାହେଲେ x²-y² କେତେ 25-4 ହେଉଛି 21। କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ନମ୍ବର 59, ଡିଟରମାଇନ୍ ଦି ଭାଲ୍ୟୁ ଅଫ୍ ଏ ହ୍ୱେନ୍ ଦିସ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 25। ଏଗେନ୍ ଏଇଟା ଓରାଲ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍, କ'ଣ ଅଛି ବୋଲେ 5 to the power a, ତାର କ୍ୟୁବ୍ ରୁଟ୍, କ୍ୟୁବ୍ ରୁଟ୍ ମାନେ କ'ଣ 1/3, 5 to the power 1/3, 5 to the power a/3 ହେଉଛି 25, ତା ମାନେ a/3 କେତେ 2, ତାହେଲେ ଏଇଟା କେତେ 6, ବଟ୍ ମୁଁ କହିଦେଉଛି ଏଠି କ'ଣ ହେଇଛି, 5 to the power a ର କ୍ୟୁବ୍ ରୁଟ୍, ତା ମାନେ 5 to the power a/3। ଆରେ ବୁଝୁଛନ୍ତି ନାହିଁ, କ୍ୟୁବ୍ ରୁଟ୍ ମାନେ କ'ଣ, ଏନିଥିଙ୍ଗ ଟୁ ଦି ପାୱାର 1/3ଟା ହେଉଛି ତା'ର କ୍ୟୁବ୍ ରୁଟ୍, ସୋ a/3 ଦିସ୍ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 5². ସୋ a/3 ର ଯେହେତୁ ବେସ୍ ସେମ୍ ହେଇସାରିଲାଣି, ସୋ a/3ଟା ହେଉଛି 2, ସୋ ଏଇଟା ହେଉଛି 6, ଅପସନ୍ ବି। କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ନମ୍ବର 60, ଅ ପର୍ସନ୍ ଟେକ୍ସ 30 minutes ମୋର ଟୁ କଭର ସର୍ଟନ୍ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ବାଇ ଡିକ୍ରିଜିଙ୍ଗ ସ୍ପିଡ୍ ବାଇ 40%, ହ୍ୱାଟ୍ ଇଜ୍ ଦ ଟାଇମ୍ ଟେକେନ୍ ଟୁ କଭର ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ଆଜ୍ ଅରିଜିନାଲ ସ୍ପିଡ୍। ଓକେ, ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ କନଷ୍ଟାଣ୍ଟ ଅଛି, ତାହେଲେ ସ୍ପିଡ୍ ରେସିଓ ଟାଇମ୍ ରେସିଓ ଇନଭର୍ସ ହେବ, ସ୍ପିଡ୍ ରେସିଓ କ'ଣ ଅଛି, ଡିକ୍ରିଜ୍ ଅଫ୍ 40%, 40%ଟା କେତେ 2/5, ତାମାନେ ଇନିସିଆଲ ସ୍ପିଡ୍ ଯଦି 5 ଥିବ ତାହେଲେ 2 କମିଲେ 3 ହେବ, ଏଇଟା ହେଉଛି କ'ଣ ଲେଖିଲି ମୁଁ, ସ୍ପିଡ୍ର ରେସିଓ, ତାହେଲେ ଟାଇମ୍ ରେସିଓ କ'ଣ ହେଇଯିବ, 3:5। ବୁଝୁଛନ୍ତି ନା ନାହିଁ, ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ କନଷ୍ଟାଣ୍ଟ ଅଛି, ତାହେଲେ ସ୍ପିଡ୍ ଟାଇମ୍ ଇନଭର୍ସ ହେଇଯିବ, ତାହେଲେ ଟାଇମ୍ରେ ଡିଫରେନ୍ସ କେତେ ଅଛି, 2 ୟୁନିଟ୍ସ ଗ୍ୟାପ୍ ଅଛି ରେସିଓରେ, 2 ୟୁନିଟ୍ସ ଭାଲ୍ୟୁ କେତେ 30, ତାହେଲେ ପଚାରିଛି କ'ଣ, ହ୍ୱାଟ୍ ଇଜ୍ ଦ ଟାଇମ୍ ଟେକେନ୍ ଟୁ କଭର ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ଆଟ୍ ଅରିଜିନାଲ ସ୍ପିଡ୍। ଓକେ, ତାହେଲେ 3 ୟୁନିଟ୍ର ଭାଲ୍ୟୁ ପଚାରିଛି, 2 ୟୁନିଟ୍ର ଭାଲ୍ୟୁ ହେଉଛି 30, ତାହେଲେ 1 ୟୁନିଟ୍ର ଭାଲ୍ୟୁ ହେଉଛି 15, ତାହେଲେ 3 ୟୁନିଟ୍ର ଭାଲ୍ୟୁ କେତେ 45, 45 ହେଲେ 45ଟା କେତେ ଘଣ୍ଟା, 45/60, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ 3/4 hours, ଅପସନ୍ ବି। କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ନମ୍ବର 61, 25 men, 25 women ଟୁଗେଦର କ୍ୟାନ୍ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ଅ ୱାର୍କ ଇନ୍ 5 days। ଓକେ, 20M + 25W କେତେ, ଇନ୍ 5 days, ମାନେ ଇନ୍ ଟୁ 5, ଦିସ୍ ଇଜ୍ ଟୋଟାଲ ୱାର୍କ, ଇଟ୍ ଟେକ୍ସ 150 days ଫର୍ ୱାନ୍ ମ୍ୟାନ୍ ଆଲୋନ୍ ଟୁ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ଦ ୱାର୍କ। ଓକେ, 150M, ହାଉ ମେନି ଡେଜ୍ ୱିଲ୍ ବି ରିକ୍ୱାର୍ଡ ଫର୍ ୱାନ୍ ଓମେନ୍ ଟୁ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍। ଓକେ, ଫାର୍ଷ୍ଟ ତ ଏମ୍ ଆଉ ଡବ୍ଲୁ ଭିତରେ ରେସିଓ ବାହାର କରିଦେବ, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇମ୍ପ୍ଲାଇଜ୍ ଦେଖନ୍ତୁ 20 ଆଉ ଏଇଟା 5, ଆରେ ଏଇଠି କ୍ୟାନ୍ସଲ୍ କରିଦିଅନ୍ତୁ, 5 ଆଉ 150, ଦିସ୍ ଇଜ୍ 30, ରାଇଟ୍, 30 ହେଲେ 30M, ଏଇଠି 20M, ରାଇଟ୍, ତାହେଲେ 10M ଆଉ ଏଇଟା 25, ତାହେଲେ 25W ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 10M, ରାଇଟ୍, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇମ୍ପ୍ଲାଇଜ୍ 5 କାଟିଲେ କେତେ ହେଉଛି, ଦିସ୍ ଇଜ୍ 5, ଦିସ୍ ଇଜ୍ 2, ତାହେଲେ W/M କେତେ ହେଉଛି, ଏଇଟା ଦିସ୍ ଇଜ୍ 5, ଦିସ୍ ଇଜ୍ 2, ରାଇଟ୍, 2, ତାହେଲେ 2/5 ପଳେଇ ଆସିଲା, W:M ରେସିଓ ପଳେଇ ଆସିଲା, ହେଲା, ତାହେଲେ ଟୋଟାଲ ୱାର୍କ କେତେ ହେବ, ଟୋଟାଲ ୱାର୍କଟା ହେଉଛି 150, ଆପଣ ଆଇଦର ଏଇଠି ପୁଟ୍ କରିପାରିବେ 150M ଜାଗାରେ, 150M ଜାଗାରେ ଏମ୍ଟାକୁ 5 ପୁଟ୍ କରିପାରିବେ, ଅର୍ ଏଇଠି ପୁଟ୍ କରିପାରିବେ ଏମ୍ ଆଉ ଡବ୍ଲୁର ଭାଲ୍ୟୁ ଇଣ୍ଟୁ କରିପାରିବେ 5, ସେମିତି ବି ୱାର୍କ ବାହାରିଯିବ, ଆଇଦର ଏଇଠି ଅର୍ ଏଇଠି, ମୁଁ ଏଇଠି ପୁଟ୍ କରିଦେଉଛି, ହେଲା, ତାହେଲେ ଟୋଟାଲ ୱାର୍କଟା କେତେ ହେବ, ଟିକେଟ୍ ପକେଇଲା ଇଏ, ହେଲା, ତାହେଲେ 150×M, ଏମ୍ଟା କେତେ ଅଛି 5, ତାହେଲେ 150×5, ଆଉ ଓମେନ୍ର ଏଫିସିଏନ୍ସି କେତେ ଅଛି 2, ତାହେଲେ ଦିସ୍ ଇଜ୍ 75×5, 70×5 କେତେ ହେଉଛି 350, 5×5 ହେଉଛି 25, ତାହେଲେ 375, ଅପସନ୍ ଡି, ଠିକ୍ ଅଛି ନା, 5×2, ହଁ ଠିକ୍ ଅଛି, 375, ଅପସନ୍ ଡି। 62, ଅ ରେକ୍ଟାଙ୍ଗୁଲାର ବ୍ଲକ୍ ହାଭିଙ୍ଗ ଲେନ୍ଥ ବ୍ରେଥ୍ ଆଣ୍ଡ ହାଇଟ୍ 16×12 ଏତିକି ରେସ୍ପେକ୍ଟିଭଲି ଇଜ୍ କଟ୍ ଇନ୍ ଟୁ ଏକ୍ଜାକ୍ଟ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ କ୍ୟୁବ୍ସ,
फाइंड लिस्ट पॉसिबल नंबर ऑफ क्यूब्स। लिस्ट पॉसिबल नंबर ऑफ क्यूब्स केमती हो गले लिस्ट पॉसिबल केमती याकर एचसीएफ हमें नंबर एचसीएफ रे डिवाइड करिया ओके ताले कने परफेक्टली डिविजिबल एग्जैक्टली कट इन टू एक्जाक्ट नंबर अफ इक्वाल क्यूब्स कथा कही परफेक्टली डिजिबल होगा कथा मैंने परफेक्ट फैक्टर होगा कथा हाइएस्ट कमन फैक्टर हेले ही लिस्ट नंबर अफ पीसेस डिवाइड हो है सो एच सी एफ के षोह बार आठ रच सी एफ के एच सी एफ हूँ आठ तुम चारि चारि रईट चारि षोह बाय चारि इंटु बार बाय चारि इंटु आठ बाय चारि दिस इज चारि इंटु तीन इंटु दुई दिस इज बार चबीस ऑप्शन बी क्वेश्चन 63 एक्स टाउच ग्रेटर देन वाई एक्स माइनस एक्स प्लस वाई टाउच 36 दिस इक्वल टू 1 बाय 8 फाइंड आउट वैल्यू ऑफ एक्स प्लस वाई एटा को सॉल्व करिया नी टिके माइंड अप्लाई करिया कहिना ऑप्शन रे नन ऑफ दिस नाही नन ऑफ दिस जेहेतु ऑप्शन रे नाही आमे टिके ऑप्शन रो हेल्प नबा हैला ओके एक्स इज ग्रेटर देन वाई कहिछ त माने ए ऑप्शन तो डिस्कार्ड हे जीव कने इक्वल अछ एटा कंडीशन रे नाही हैला सो एटा तो डिस्कार्ड हे गेला आ बचिला हमर तीनटा ऑप्शन राइट ओके सो स्टार्ट करिया टिके एडा सिंप्लीफाई करले दिस पार्ट सिंप्लीफाई करले केते होछ x प्लस y बाय xy इक्वल टू 1 बाय 8 राइट x प्लस y बाय xy जो त माने दिस इज xy बाय 8 राइट आ x प्लस y रे वैल्यू आपन देछ 36 नै त माने दिस पार्ट इज गिवन एज 36 दिस पार्ट इज गिवन एज पिले केते 36 एई पार्ट टू टिके ऑब्जर्व करंथ xy रे 8 डिवाइड करले गोटे होल नंबर आसुछ कौन मु कहली एक्स वाई एक्स आ वाई प्रडक्ट रे आठ डिवाइड करले गोटे होल नंबर आसुची त माने कौन आठ हूँ एक्स वाई रोटे फैक्टर इजेंट इट गोटे फैक्टर आठ टा के बिले टू क्यूब त माने टू क्यूब परफेक्टली डिविजिबल होगा दरकार टी ऑप्शन रे हाखी पकया 27 इंटू 9 टू क्यूब तो डिवाइड होनी आदि तो दिस इज नॉट द आंसर 36 आउ 0 मल्टीप्लाई कले 0 हो जाऊ दिस इज अगेन नॉट सो ऑप्शन हैज टू बी दिस 24 12 राइट दैट इज ऑप्शन बी हेव करेक्ट बुझिपारे आपन निजे कंप्लीट सॉल्व करिवे मु आपन को स्मार्ट बात बाटा बते देली परीक्षा रे एमिति करिवे हला कने परीक्षा रे टाइम कांस्टेंट थियो नेक्स्ट जे स्मार्ट बाटा जानि थियो सेई माने परीक्षा सिलेक्ट हेबे परीक्षा रे आपन को स्टेप मार्किंग दिया होनी तो अननेसेसरी काई स्टेप करिवे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 64 15 मेन वर्किंग 8 आवर्स अ डे कैन प्लाउ अ फील्ड इन 36 डेज हाउ मेनी डेज 9 मेन वर्किंग 12 आवर्स अ डे कैन प्लाउ द सेम फील्ड सेम फील्ड माने वर्क सेम अप्लाई करिया एफिशिएंसी इक्वेशन कौन एम वन डी वन एच वन बाय डब्ल्यू वन इक्वल टू एम टू डी टू एच टू बाय डब्ल्यू टू राइट जेहेतु प्लाउ द सेम फील्ड माने वर्क सेम ताले डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू कैंसल हो जीवो ताले खाली फर्स्ट पार्टा चलला फर्स्ट देखंतु एम वन केते अछि 15 इंटू डी वन केते अछि बोले 36 एच वन केते अछि 8 इक्वल टू एम टू हो 9 इंटू डी टू के डी टू दिया है ना डी टू छाड़ तारे आवर्स टा हो 12 डिटेल पढ़ी थियोरी क्लासेस गुड़ा करें चेक करेंगे जब ओके ताले सिंपल डी टू टा के हम डी टू टा हम 15 इंटू 8 इंटू 36 सॉरी 15 टिके ये करिया दिस इज 15 इंटू 36 इंटू 8 बाय 9 इंटू 12 कले केते होची 12 रे 36 काटले 3 होची 3 रे एटा काटले 3 होची राइट 3 होची राइट 3 रे 15 काटले 5 होची 5 * 8 माने 40 इक्वल टू d2 ताले ऑप्शन सी हबो करेक्ट ओके क्वेश्चन नंबर 65 इफ एक्सटर्नल एंड इंटरनल सर्कमफेरेंस ऑफ अ सर्कुलर रोड होची एतिकी एंड एतिकी देन व्हाट इज द विड्थ ऑफ द रोड विड्थ कथा पचारछ बोला ता माने एई चिन्हडा आइछ दिस एटा गोटे आ गोटे एटा सर्कमफेरेंस माने कोन भेले सर्कमफेरेंस माने सिंपली पेरिमीटर 2 पाई आर हला ओके एही पार्ट रो कथा पचार छी विड्थ कथा हला यार विड्थ रा पचार छी अपन ओके सो करिया दिस इज फर्स्ट द 2 पाई आर पाई कथा के 22 बाय 7 कथा कहि छी ओके त माने 2 इनटू 22 बाय 7 इनटू बाहर सर्कमफेरेंस टा के दे छी 396 इनटू कैपिटल आर बाहर कथा म बोछ थरो त एही कथा रा एही बाहर कोटा कहि छी पले एही कंप्लीट बाहरटा एही सर्कमफेरेंस टा केते दिछि 396 सो ए बडो रेडियस टा कैपिटल आर माने छी हला सो दिस इज गिवन एज अपन को के दिछि दिस इज 396 टिके सिंपलीफाई कर दियंतु सो आर रा वैल्यू केते हबो 396 * 7 / 44 44 रे काटले एटा होछि 9
97 जा 63 राइट। तापर सेकंड पार्ट आसला स्मॉल रेडियसटा छोटटा एही पार्टटा माने कहा कथा हम कहू छी एही पार्टटा एही छोट सर्कलटा यार सर्कमफेरेंस माने यार पेरिमीटर केते दे छी 352 एही छोट रेडियसटा को माने छी स्मॉल आर ठीक अछि। त माने 2 into 22 by 7 into small r equal to 352 सॉल्व करंतु ठीक बेले दिस इज स्मॉल r केते होछ 352 into 7 by 44 केते होछ दिस इज 887 जा 56 सो 63 minus 56 केते होछ 7 त माने ऑप्शन ए क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन 66 वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर होछ एति की एरिया ऑफ कॉर्ड सरफेस वॉल्यूम रो फार्मूला कोन pi r square h आउ कॉर्ड सरफेस एरिया केते 2 pi r h फाइंड आउट एटा अपन निजे टे करिवे दिस इज योर होमवर्क गोटे क्वेश्चन अपन निजे टे ट्राई करू हला। नेक्स्ट एटा को होमवर्क दो छी बले टिके एटा किछि नाही खाली कैलकुलेशन करिया छै हला निजे करू। क्वेश्चन नंबर 67 0.863 63 ऊपर खाली बार अछि राइट ताले कंट्रोल डेसिमल ओके त माने 863 minus 8 डिटेल आपण पढ़ी छी टर्मिनेटिंग नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल डिवाइड बाय दीटा खाली 63 ऊपर बार अछि त माने दीटा नंबर ऊपर बार अछि माने 99 जते ऊपर बार अछि ती 99 लिखा हो आ 0 तो दिस इज 855 बाय 990 कैंसिल करंतु 10 5 प्लस 5 प्लस 8 होची 18 9 रे आ 5 जे होची 45 से कटियो 45 से कटले आपण देखले केते होचला दिस इज 19 and this is 45 se katantu this is 22 tala to option d। question number 68 find the value of this this and this okay to the power 1 by 2 mane kon square root hechi mane 2 by 3 into 64 to the power 2 by 3 64 to the power 1 by 3 mane kon tar cube root thik se sunantu 64 to the power 2 by 3 mane kon 64 square achi a 1 by 3 achi anything to the power 1 by 3 mane tar cube root tala mane 4 64 रो क्यूब रूटा होची 4 तार पण स्क्वायर माने 16 तापरे 1 होल 1 बाय 3 टू द पावर 1 माइनस 1 माइनस 1 माने कोण तार रेसिप्रोकल हे जीवो दिस इज 3 1 होल 1 बाय 3 4 बाय 3 माने रेसिप्रोकल हेले 3 बाय 4 राइट 3 3 तो कैंसिल हे गला दिस इज 4 4 इनटू 2 होची आपनकर 8 ऑप्शन बी। 69 दिस पार्ट डिवाइड बाय दिस ओके एटा केते होची एटा छि प्लस अछि एटा माइनस अछि हैना 80 डिवाइड अछि डिवाइड अछि माने एटा उल्टी जीवो माने कोन मु कहय चाहौ छी माने एही पार्टटा उल्टी जीवो पुर पड़ेबो ताले दिस एंड दिस विल गेट कैंसिलड आउट राइट खाली बचला एटा ओ एटा परे बुझन न नै डिवीजन माने कोन रेसिप्रोकल हे जीवो ना ओके सो टिके देखि दो एठी लिखु छी मु हला दिस इज x into x minus y plus y into x plus y ठीक डिवाइड बाय एटा कोन हे जीवो दिस पार्ट x into x plus y minus y into x minus y ठीक एटिके एटिम कोड़ जिपरे this is x square minus xy plus xy plus y square divided by this is x square plus xy minus xy minus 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 sorry minus अच्छे एटिम minus मैंने plus y square राइट ताहले देखंत आपण एटी मार्क करंत दिस इज माइनस xy प्लस xy कैंसिल माइनस xy प्लस xy कैंसिल ऊपर भी x स्क्वायर y स्क्वायर तळे भी x स्क्वायर y स्क्वायर माने हेटा भी कैंसिल हो जीवो त माने आंसर हबो 1 क्लियर। क्वेश्चन नंबर 70 दिस इनटू दिस होज 96 फाइंड द वैल्यू ऑफ x ओके 2 आउट 3 रे खाली भंगाय छी 2 आउट 3 रे भंगाय छी माने 2 रो पावर और 3 रो पावर 96 टा केते आपण 96 को प्राइम फैक्टराइज करिवे जानि जंती केमती प्राइम फैक्टराइज करा होए जेहेतु 2 आउ 3 खाली प्रोडक्ट अछि सो दिस इज आपण जानि छन 32 * 3 होची 32 * 3 होची 96 32 टा केते 2 टू द पावर 5 आ एटा होची 3 टू द पावर 1 होची 96 पचार छि क्वेश्चन देछि कोन 2 टू द पावर x + 2 त माने x + 2 रो वैल्यू 5 ताले x रो वैल्यू केते 3 3 हले एटी ऑप्शन सी। 71 x by y टा एते की दिस बाय दिस सिंपल वैल्यू पुट कर दियंतु 3 into 3 9 9 minus 4 होची 5 बाय x plus 2y x माने 3 plus 8 होची 11 त माने ऑप्शन ए
72 तापरे कौन इफ साइड ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल होची डिक्रीज बाय एतिकी एरिया डिक्रीज बाय एतिकी व्हाट इज द हाइट ऑफ द ट्रायंगल ओके हाइट ऑफ द ट्रायंगल एटा आपण देखंतो टिके जेतु कॅल्क्युलेशन पडिवो एटा काम करिया ओके साइड डिक्रीज करूची एतिकी ताले एरिया डिक्रीज करूची एतिकी रूट 3 बाय 4 साइड स्क्वायर रूट 3 बाय 4 एक्स स्क्वायर ता होची आपणकर एरिया माइनस करिवी रूट 3 बाय 4 एटा होची आपणकर एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल रूट 3 बाय 4 साइड स्क्वायर इनटू रूट 3 बाय 4 सॉरी माइनस रूट 3 बाय 4 एक्स माइनस 2 होल स्क्वायर दिस इज केते डिक्रीज होची एरिया 11 रूट 3 अरे बुझचंदा नाही कोण कली किले बुझचंदा नाही एट देखंतु रूट 3 बाय 4 एक्स स्क्वायर होची एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल तापर कोण कहिची साइड डिक्रीज बाय 2 तार एट माइनस कले 2 तार होल स्क्वायर कले ए दीटा एरिया रो डिफरेंस देई छी आपन को दिस सो एउठ हमर एक्स ता बाहर जीव कि नै एउठ एक्स रो वैल्यू आउट बाहर कर देबे हला जहाई बाहरला आपन तापर पचार छी हाइट हाइट आपन आराम से बाहर कर दे परि कोटे इक्विलेटरल ट्रायंगल रे आपन जानि छथि ऑल द साइड्स आर इक्वल जेतले मु हाइट ता कोण आपन जानि छथि इक्विलेटरल ट्रायंगल रे हाइट माने दिस इज आल्सो द मीडियन राइट एटा मीडियन भी हबो ठीक मीडियन जदि हबो एटा 90 डिग्री अछि आपन जानि छथि एई पार्ट ला जहा बाहरिबो दिस इज बाय 2 हे जीवो आ एठी आपनकर ऑलरेडी जणा अछि साइडटा हला आ ताले हाइटटा केन बाहरिबो आपन अप्लाई कर देबे पाइथागोरस थ्योरम ठीक निजे ट्राई करिवे एटा नेक्स्ट और 30 60 90 ट्रायंगल भी अप्लाई करि परिबे जदि आपन एमिति करियो चाहू नांती आपन आराम से कर दे परिबे यूजिंग 30 60 90 ट्रायंगल 90 रो अपोजिट अछि एई साइड हला ताले 30 रो अपोजिट कोनटा हबो सॉरी 60 रो अपोजिट कोनटा हबो केन 60 थिवा आउट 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 कहि दोछि देखो देखो आउट प्रॉपर्ली कहि दोछि देखो एटा आपण निजे करिवे सब जनसा मु करिवि नेउ हला राइट हियर सिंपल कॅल्क्युलेशन अछि एक्स वैल्यू निजे बाहर करिवे ओके देखो इक्विलेटरल ट्रायंगल माने सब साइड आपण एउट एक्स बाहर कर देबे एक्सटा होछि साइड साइड लेंथ बाहर गला तापर जेहेतु साइड लेंथ तापर हम एडी पकेले हाइट हाइट पचाछि ना हाइट हाइट ताई हला हाइट 90 डिग्री थियो ओके केमते आपण बाहर करिवे देखो एक्स तो भारी गला माने सब साइड लेंथ भारी गला सब इक्वल थिवो सो दिस इज 90 रो अपोजिट सब एंगल 60 डिग्री थिवो त 60 रो अपोजिट केते हो एटा हो 30 डिग्री ए एंगल ता 30 डिग्री थिवो एटा 60 डिग्री एटा 90 डिग्री त 90 रो अपोजिट एटा अछि त 30 रो अपोजिट ता केते हेतिवो जदी जदी एटा एक्स अछि दिस पार्ट विल बी एक्स बाय 2 आ ए पार्ट ता केते हो दिस इज रूट 3 बाय 2 एक्स 30 60 90 ट्रायंगल रे हम पढ़ै छी एमिति बाहर करि पाइबे और लेट्स से आपण एमिति करियो चाहू नांती ताहाले सेकंड मेथड कोन पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करि पाइबे पाइथागोरस थ्योरम माने दिस इज दिस सिंपल एटा हला ट्रायंगल टा अछि हला एटी हाइट पडला हला आपण एटा बाहर करिवे दिस साइड एटा बाहर करिवे हला माने बेसिकली साइड लेंथ जणा अछि सो दिस पार्ट विल बी एक्स बाय 2 आ एटी एक्स अछि सो यार आपण बाहर करि पाइबे यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम ठीक सेमती बाहर जो नेक्स्ट मूव करिया क्वेश्चन नंबर 74 फाइंड आउट वैल्यू ऑफ दिस हला माइनस 2 अछि माइनस 2 माने रेसिप्रोकल हे जीवो त माने 1 बाय पॉइंट अछि दीटा डिजिट आग्रु त माने 0.016 1 बाय दिस ता हो केते 10000 अरे एई पार्ट देखंतु दिस पार्ट 16 हे जीवो अरे एटा केते हे जीवो 16 बाय 4टा पॉइंट जे डिजिट आगरु पॉइंट अछि त माने 1 रे 4टा 1 2 3 4 4 हला सो बाय 1 अछि त एई पार्टा उपरु पळेउ त माने केते 10000 हे जीवो बाय 16 व्हिच इज 625 ठीक 75 व्हाट इज द स्मॉलेस्ट नंबर बाय व्हिच दिस मस्ट बी डिवाइडेड टू मेक इट अ परफेक्ट क्यूब जोठी भी एई टाइप ऑफ क्वेश्चन असला परफेक्ट स्क्वायर की परफेक्ट क्यूब सबले आगु प्राइम फैक्टराइज करिवे नंबर को फर्स्ट आपण प्राइम फैक्टराइज करिवे जानि जें प्राइम फैक्टराइज करी सो एटा को प्राइम फैक्टराइज करले आपण आसीबो 2 * 3 टू द पावर 8 ठीक सो अभी का तो कौन दिस इज नॉट अ परफेक्ट क्यूब केमिति परफेक्ट क्यूब हो जदि ए 2 टा पळे गला आ 3 टू द पावर 8 टाइप परफेक्ट क्यूब नो या थरु 2 टा 3 पळे गला जदि जे 2 टा 3 पळे गला 3 टू द पावर 6 बची जीवो 3 टू द पावर 6 टा परफेक्ट क्यूब ठीक अछि त माने गोटे 2 को हटेया आ 2 टा 3 को हटेया ताहाले हम पाके 3 टू द पावर 6 बची जीवो व्हिच इज अ परफेक्ट क्यूब दिस इज द स्मॉलेस्ट नंबर एटा केते होजबे 9 * 2 होची 18 ठीक ओके 76 if each angle of a triangle is decreased by 10 degree ratio of three resultant angles will be 6:4:5 find out greatest angle of the triangle 6:4:5 mane 6 plus 4 10 plus 5 15 units plus tinta angle jehetu 30 degree ta mane
15x से ओरल क्वेश्चन 15x प्लस 30 डिग्री होची 180 सो x इक्वल टू केते 30 और 180 माने 150 150 बाय 15 10 सो x इक्वल टू 10 तो 6 यूनिट रो वैल्यू होची 60 ईच एंगल कम करा है छि 10 सो 60 प्लस 10 होची 70 नेक्स्ट मूव करिए क्वेश्चन 77 अ फ्रूट सेलर purchased 20 kg of apples at rupees 300 out of total quantity 2 kg of apples were rotten hela rotten hechi at what price per kg he should sell balance quantity of apples to get 20% profit okay 20% profit mane kete bile 20% hoju 1 by 5 ta mane cp is to sp ratio hochi 5 is to 6 are buchanda nai 20% hoju 1 by 5 ta mane 5 jodi hochi cost price 1 ra profit to 6 6 units hochi apra selling price 5 unit ra value deichi 300 राइट तो 6 यूनिट वैल्यू केते हो 360 ठीक अछि 2 केजी रॉटन हे एज टोटल थला 20 केजी 2 केजी रॉटन हे एज ता माने 18 यूनिट रा वैल्यू होची 360 ताले गोटे यूनिट केते 20 रुपीस नेक्स्ट 78 अ बिजनेसमैन गिव्स 10% डिस्काउंट ऑन मार्क प्राइस ऑफ अ वॉच इफ कॉस्ट प्राइस ऑफ वॉच इज रुपीस 300 फाइंड आउट मार्क प्राइस एंड प्रॉफिट ऑफ 20% ओके 10% डिस्काउंट दिया होची डिस्काउंट का को लिंक करे मार्क प्राइस आउ सेलिंग प्राइस ठीक है 10% डिस्काउंट डिस्काउंट कैलकुलेट करा हो मार्क प्राइस ऊपर 10% माने 1 बाय 10 माने 10:9 ठीक ता परे प्रॉफिट देजी 20% प्रॉफिट का कहां का को लिंक करे कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस को ठीक है 20% प्रॉफिट 20% माने 1 बाय 5 माने यदि कॉस्ट प्राइस 5 सेलिंग प्राइस 6 ठीक सेलिंग प्राइस 9 अछि 8 6 अछि सेम हवा कथा सेम करिया पई 18 होछि एंकर एलसीएम ताले याद रे मल्टीप्लाई करबी 2 याद रे मल्टीप्लाई करबी 3 ताहले नेक्स्ट आम रेशियो कौन पड़े आसला कॉस्ट प्राइस इज टू मार्क प्राइस इज टू सेलिंग प्राइस को रेशियो आस बोले मत कहतु कॉस्ट प्राइस टा होची 3 इंटू 5 15 मार्क प्राइस टा होची 20 आउ सेलिंग प्राइस टा होची 18 ठीक 15 यूनिट रा वैल्यू आपन के देछि 15 यूनिट रा वैल्यू देछि 300 हला 15 यूनिट रा वैल्यू जदी 300 ताहले 20 यूनिट रा वैल्यू केते हो 400 हो ऑप्शन सी नेक्स्ट 79 a person deposit 9000 in a bank after 2 years he withdrew 4000 at the end of 5 years he got etiki from the bank find out rate of interest okay yather tike calculation kare padiyo hala simple question kichhi nahi yather simple tike calculation eta ko apan homework try karon next move kurchu question 80 what will be total compound interest for 9 months on 5000 at rate of 40% per annum if interest is compounded quarterly गोटे वर्ष रे केतरा क्वार्टर बिले क्वार्टर माने बाय 4 करबी माने चारटा क्वार्टर गोटे वर्ष रे चारटा क्वार्टर बट हमहु करियार अछि 9 मास पई 9 मास माने तीनटा क्वार्टर जेहेतु 9 मास तीनटा क्वार्टर तो 3 वर्ष रो कंपाउंड इंटरेस्ट रो कोड केते 331 कोड मेथड आपण पढैछि कोड मेथड पढैछि मु हला 331 होछि 3 वर्ष रो कोड 9 मास रे तीनटा क्वार्टर सो 331 प्रिंसिपल होछि आपणकर 5000 अगेन एटा ओरल क्वेश्चन लेखा होछि खाली बुझैया को आपण मुहे मुहे करबी ओडा 40% पर एनम ताले गोटे क्वार्टर केते 40 बाय 4 10 ताले 10% होची पर क्वार्टर ताले 5000 रो 10% केते गोटे जीरो कम होबो 500 रो 10% केते गोटे जीरो कम होबो 50 50 10% केते गोटे जीरो कम होबो 5 मल्टीप्लाई करंतु 1500 150 5 ऐड कर दियंतु दिस इज 1650 प्लस 1655 ऑप्शन बी 81 length of three rectangles having equal area okay equal area are 24 12 8 okay 24 12 8 what will be ratio of their breadth ratio kotha kahi chi first to simplest ratio ni jantu 24 12 8 4 re katle kete hoch 4 re katle 6 8 lo hoch 6 is to 4 re katle this is 3 this is 2 hala eta hoch ratio of length bile हैला लेंथ रा रेशियो मत दरकार ब्रेथ रा रेशियो हैला एरिया कांस्टेंट त हम माने ब्रेथ रा रेशियो सिंपली इनवर्स हिजो ब्रेथ रा रेशियो सिंपली इनवर्स हिजो यार 1/6:1/3:1/2 यांको एलसीएम केते 6 6 रे यदि मु मल्टीप्लाई करबी सब गोडा त एटा हिजो 1 एटा हिजो 2 एटा हिजो 3 ऑप्शन डी 82 अ क्यूब ऑफ वुड ऑफ साइड 12 सेंटीमीटर वाज कट एंड फॉर्म इनटू लार्जेस्ट स्फीयर फाइंड आउट वॉल्यूम ऑफ दिस स्फीयर ओके गोटे क्यूब भितर गोटे लार्जेस्ट स्फीयर आम बाहर करा काटिकिना मतलब कमन सेन्स गोटे जिनस कौन से जो स्फीयर थी स्फीयर डायमीटर के 12 सेंटीमीटर ही नजर अरे क्यूब भितर लार्जेस्ट स्फीयर आम काटिया मैंने स्फीयर
स्पीयर टा क्यूब रो प्रति साइड को टच करथु ताने स्पीयर रो डायमीटर के 12 ते डायमीटर 12 ता रेडियस के दे दियो 6 जदि रेडियस 6 ता माने वॉल्यूम केते हो 4/3 पाए 6 × 6 × 6 तो दिस इज 2 4 इनटू 2 होची 8 8 × 36 होची केते 288 और थिला पाए ता माने 288 पाए ऑप्शन ए। अरे बुझचंदा नाही म ए जिंस म कोलेडा कोन बुझियारे कोन ता जेडा सिंपल जिंस आपण देखंतु गोटे क्यूब अच्छे क्यूबटा हूँ गोटे 3D फिगर थ्री डायमेंशनल फिगर मु खाली तार फ्रंट फेस आपको देखुची फ्रंट फेस कौ टाइप थी गोटे स्क्वायर टाइप थी कि नहीं गोटे स्क्वायर टाइप थी फ्रंट फेस ता भीतर मुझे लार्जेस्ट स्पीयर कट करी से स्पीयरटा प्रति साइड को टच करथिबो कि नहीं क्यूब्र यही टाइप थी कि नहीं जेहेतु क्यूब्र प्रति साइड हूँ 12 सेंटीमीटर तेल स्पीयर रेडियसटा 12 सेंटीमीटर हो अरे खाली फ्रंट पार्ट आप देखते हैं थ्री डी फिगर हूँ क्यूब थ्री डायमेंशनल फिगर बट आम लिखुंट कौटी आम लिखुंट टू डी प्लेन है इमाजिन करूँ बोला सो जेहेतु डायमीटर 12 रेडियस हूँ 6 है 83 असीम परचेस्ड राइस फॉर रुपीज 800 ही सोल्ड 3/4 ऑफ परचेज राइट एज राइस एट प्रॉफिट ऑफ 10% एंड रेस्ट पार्ट एट लॉस ऑफ 10% फाइंड आउट परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट और लॉस इन सेलिंग द टोटल राइस। ओके पहले ये आपको आंसर देती परसेंटेज रे मुझे बारंबार कही यदि परसेंटेज की रेशियो रे आंसर दिखाई तेल एक्चुअल नंबर दरकार नहीं एक्चुअल नंबर रे कैलकुलेशन कले आप कैलकुलेशन लेंदी हम ये 800 किसी रेलिवेंस नहीं है ये जिनसा शिखंतु है ये जिनसे आप परीक्षा टाइम पड़ाए ये 800 किसी दरकार नहीं कहीं आप आंसर देती परसेंटेज रे परसेंटेज की रेशियो हूँ कंपैरिजन है एक्चुअल नंबर जब आंसर देता है 800 दरकार होता बट जो एक्चुअल नंबर आंसर दिखाई सो 800 दरकार नहीं खाली 3/4 देती 3/4 मैंने टोटाल आम 40 मान दवा रेशियो दरकार आमको 40 की 4 मानतु टोटाल जदि 40 थी तार 3/4 हूँ 30 और रेस्ट पार्टा कौन 10 ठीक अच्छे 30% कही फर्स्ट हूँ 10% प्रॉफिट 10% तीन प्रॉफिट तमें 33 आउ गोटे पार्ट रे हूँ 10% लॉस 10 × 10% के एक एक लॉस है 9 33 + 9 हूँ 42 ठीक अच्छे कॉस्ट प्राइस 40 सेलिंग प्राइस 42 प्रॉफिट केते रही बिले प्रॉफिट है 2 ऑन द बेस ऑफ कॉस्ट प्राइस ऑन द बेस ऑफ 40 ठीक अच्छे दिस इज 1/20 1/20 के 5% व्हिच इज 5% प्रॉफिट। क्वेश्चन 84 अ सेलर मार्क्ड द प्राइस ऑफ 460 ऑन अ साइकिल एंड सोल्ड इट गिविंग 25% डिस्काउंट 25% डिस्काउंट मार्क के डिस्काउंट लिंक करे मार्क प्राइस सेलिंग प्राइस को 25% हो 1/4 जे 4 होची मार्क प्राइस 3 होची सेलिंग प्राइस इफ ही गॉट 15% प्रॉफिट प्रॉफिट का हाका को लिंक करे कॉस्ट प्राइस आउ सेलिंग प्राइस 15% ता केते फ्रैक्शन रे 5% ता होची 1/20 15% होची 3/20 3/20 हेले यदि 20 होची मोर कॉस्ट प्राइस 3 रा प्रॉफिट 23 एठी अछि 3 एठी अछि 23 ताले सेम केमदि करिया याद हरे मल्टीप्लाई करबी 23 याद हरे मल्टीप्लाई करबी 3 मो अप्रोच मार्क करंतु बिले हला को अप्रोच में क्वेश्चन सॉल्व कर छी ए अप्रोच ही आपन परीक्षा रे एडवांटेज दबो कॉस्ट प्राइस इज टू फाइनल रेशियो लिखि मर्ज रेशियो कॉस्ट प्राइस इज टू मार्क प्राइस इज टू सेलिंग प्राइस को रेशियो आछी देखंतु कॉस्ट प्राइस को छी 3 इनटू 20 होची 60 मार्क प्राइस कोठी अछि 4 × 23 होची 92 सेलिंग प्राइस कोठी अछि 3 × 23 होची 69 राइट ठीक अछि हां ठीक अछि ताले पचार जी कोन देई जी आपनको मार्क प्राइस ता हो 460 माने 92 यूनिट्स ऑफ वैल्यू होची 460 थला पचार जी कोन फाइंड आउट कॉस्ट प्राइस 92 जे 460 माने 5 टाइम्स ताले 60 रो वैल्यू केते हो 60 इनटू 5 300 ऑप्शन सी। क्वेश्चन 85 फाइंड आउट सम ऑफ द सीक्वेंस दिस अप टू 16 टर्म्स एटा गोटे टेलीस्कोपिक सीरीज चल जी दिस इज अ टेलीस्कोपिक सीरीज आम चैनल रे अलजेब्रा फॉर एएसओ प्लेलिस्ट चेक करेंगे गोटे कंप्लीट क्लास मुझे करी थी आप टेलीस्कोपिक सीरीज केमती आइडेंटिफाई करेंगे है सो तो सैटा चेक करदे देखो 16th टर्म कही फर्स्टा हूँ 5 × 6 6 × 7 ताने जेहे सब एपी चलती आरिथमेटिक प्रोग्रेशन में 16th टर्म कही 16 मैंने फर्स्ट टर्म टा आपको अच्छे 5 × 6 अच्छी तमें 5 + 16 दरकार ए प्लस एन माइनस वन इंटू डी 5 + n एनटा हूँ 16 − 1 15 इंटू कमन डिफरेन्स हूँ 1 × 1 इक्वाल टू 20 ताने 16th टर्म टा हूँ 20 है ताने कौन थी 16th टर्म थी
तले आसना ये थी लास्टा कोड़े इंटु एक कोड़े इंटु एक ठीक बुझिपारे यार समटा पचार टेलीस्कोपिक सीरीज रो डायरेक्ट फॉर्मूला हूँ 1/5 माइनस लास्ट टर्मटा हूँ 1/21 पढ़ई डिटेल रे चेक कर देबे क्लास है अलजेब्रा फॉर एएसओ फर्स्ट की सेकंड क्लास मिल जाए आपको दिस इज 105 105 है दिस इज 21 माइनस 5 हूँ 16 ऑप्शन ए 86 ए फिनिश्ड 3/10 ऑफ वर्क इन 9 डेज फॉर कॉलोनी ओके 3/10 काम करुच्छी 9 दिन रे 3/10 तो मैंने टोटल काम कितने दिन रे करियो टोटल काम करियो 9 × 10 बाय टोटल कामटा होची 1 ना टोटल कामटा होची 1 गोटे कामर 3/10 पार्ट करुच 9 दिन रे टोटल काम कितने दिन करियो 9 × 10/3 व्हिच इज 30 अरे बुचन ना नहीं 3/10 काम करुच 9 दिन रे टोटल कामटा होची 1 यूनिट 9 × 10/3 व्हिच इज 30 बुझी पारले ता पर कोन कहिची ए एंड बी टुगेदर कंप्लीट रेस्ट ऑफ द वर्क इन 7 डेज 3/10 काम हो सारी आउ बचीच के कम आउ बचीच कम 7/10 इतनी को करुच्छी के दिन रे 7 दिन रे ठीक अच्छे ताल टोटल कमटा हूँ 1 यूनिट के 70/7 व्हिच इज 10 राइट त माने ए प्लस बी टोटल कम कर 10 दिन रे ठीक ताल क्वेश्चन हूँ ओराल क्वेश्चन बिल्कुल खाली लिखा हूँ आपको बुझाइब पेन पिक्र दरकार नहीं सब क्वेश्चन आपको पेन पिक्र दरकार प्राक्टिस अच्छी ताल ए इज टू ए प्लस बी टाइम के लगुच देखो 30 आउ एटा 10 एटा एटा होची टाइम रेशियो ताहले एफिशिएंसी रेशियो केते हबो 30 10 3:1 ता माने 1:3 हबो एफिशिएंसी रेशियो इनवर्स हला कहिची इफ बी वर्क्स अलोन हाउ मेनी डेज ही वुड हैव टेकन टू कंप्लीट द एंटायर वर्क टोटल वर्क केते एफिशिएंसी इनटू टाइम धरंतु 30 × 1 ता टोटल का वर्क ता होची 30 बी रो एफिशिएंसी केते ए प्लस बी मिसना 3 यूनिट हाउ खाली ए रो एफिशिएंसी होची 1 ताले बी रो एफिशिएंसी केते हो 2 यूनिट ताले बाय 2 होची 15 ऑप्शन डी 87 √3 प्लस √2 बाय दिस इक्वल टू दिस ओके फाइंड आउट ए एंड बी रैशनलाइज करया पडियो याकू रैशनलाइज करया पडियो देखो तो केमती करिया √3 प्लस √2 बाय √3 माइनस √8 रैशनलाइज करया पई तळे कंजुगेट मल्टीप्लाई करया पडे यार कंजुगेटटा केते कंजुगेटटा हबो √3 प्लस √8 ताने ऊपर मल्टीप्लाई करबी √3 प्लस √8 रे सो तळटा तो होची a प्लस b इनटू a माइनस b तमे 3 माइनस 8 व्हिच इज माइनस 5 तळटा आपनकर माइनस 5 हे गला ऊपरटा कोन हबो देखंतु मल्टीप्लाई करंतु √3 इनटू √3 होची 3 प्लस √3 इनटू √8 होची √24 प्लस √2 इनटू √3 होची √6 प्लस √2 इनटू √8 होची √16 राइट √16 टा त मु डायरेक्टली लिखि परबी होची 4 √16 टा होची 4 √16 जो 4 हे गेला 4 प्लस 3 होची आपनकर 7 7 प्लस √24 24 टा होची 4 इनटू 6 हला यार रूट ओवर अछि 4 यार रूट ओवर कते 2 त माने दिस आई कैन राइट 2√6 हला 24 √24 टा को आई कैन राइट 2√6 हला 2√6 प्लस √6 होची केते 3√6 त माने दिस इज 7 प्लस 3√6 बाय माइनस 5 दिस इज माइनस 7 बाय 5 तापरे फुनी एटा अछि माइनस माने माइनस 3√6 बाय 5 ठीक अछि ताहले ए रो वैल्यूटा केते होजबिले ए रो वैल्यूटा होची माइनस 7 बाय 5 आ जदि एटा प्लस हे गला ताहले प्लस हे आ गोटे माइनस एट रहिजु राइट ता माने गोटे होची माइनस 7 बाय 5 आ गोटे माइनस 3 बाय 5 ऑप्शन डी क्वेश्चन 88 अ बैट्समैन स्कोर मेक्स अ स्कोर ऑफ 95 इन द 16th इनिंग्स एंड थस इंक्रीजेस एवरेज बाय 4 रन 95 स्कोर कला पर एवरेज बढ़ जाउ 4 रन फाइंड हिज एवरेज रन्स आफ्टर 16th इनिंग्स ओके जदि एवरेज रो कांसेप्ट क्लियर अछि एठी आपनको एक्स मानिया दरकार नै बिल्कुल हला ओरली क्वेश्चन हे जइबो 95 स्कोर कले एवरेज बढ़ जाउ छि 4 रन तले इनिशियल एवरेज केतला 16 टा इनिंग्स रे त माने 95 माइनस 16 इनटू 4 होची 64 व्हिच इज 31 त माने इनिशियली एवरेज थिला 31 तबे 16th इनिंग्स पर एवरेज 4 रन बढ़ जाउ छि त माने 31 प्लस 4 व्हिच इज 35 ऑप्शन ए क्वेश्चन 89 अ बोट कैन रो
5 किलोमीटर अगेंस्ट स्ट्रीम इन 30 मिनट्स एंड रिटर्न इन 20 मिनट्स फाइंड द रेट ऑफ करंट. ओके 5 किलोमीटर अगेंस्ट स्ट्रीम माने अपस्ट्रीम जाउची बोट माइनस स्ट्रीम दिस इज डिस्टेंस बाय टाइम होची आपनकर 30 मिनट्स माने आवर रे कले केते हाफ आवर 5 * 2 होची 10 त माने डाउन स्ट्रीम होची बोट प्लस स्ट्रीम व्हिच इज 5 किलोमीटर टाइम लागुची 20 मिनट 20 मिनट घंटा रे केते 20 / 60 1 / 3 माने 5 * 3 होची 15 ऐड कर देले कोन हो 2 बी रो वैल्यू होची 15 त माने बी रो वैल्यू केते हो बी रो 2 बी रो वैल्यू होची 25 सॉरी 10 प्लस 5 25 2 बीटा जदी 25 तले बीटा होची आपनकर 12.5 जदी बीटा 12.5 तले एस्टा केते हो एस्टा होची 2.5 हो राइट त माने ऑप्शन बी हो करेक्ट 90 थ्री नंबर्स आर इन रेशियो 4:5:6 एलसीएम होची 4500 फाइंड देयर एचसीएफ ओके 4x आगोटे होची 5x आगोटे होची 6x एंको एलसीएम केते बिरे 5 4 6 30 30 टू 2 60 60x होची एलसीएम 60x रो वैल्यू देची 4500 ताले x रो वैल्यू केते हबो 4500 / 60 0 0 कैंसिल दिस इज 75 ताले x रो वैल्यू आसला 75 यांकर एचसीएफ पचारजी 4x 5x 6x यांकर कॉमन फैक्टर कोन कॉमन फैक्टर होची x ता माने आंसर हबो 75 नेक्स्ट 91 मिक्सचर ऑफ 200 लीटर्स ऑफ मिल्क एंड वाटर गोटे होची मिल्क आ गोटे होची वाटर 10% वाटर 10% अछि वाटर मु टिके रेशियोटा एमिति लिखले कैलकुलेशनटा इजी हो लेट्स से वाटर और मिल्क कर दो छी हला 10% जदी वाटर दिछि 90% थियो मिल्क त माने 1:9 रेशियो थियो ठीक तापरे हाउ मच मोर वाटर शुड बी एडेड सो दैट वाटर बिकम्स 20% इन न्यू मिक्सचर 20% होची वाटर 20% वाटर माने मिल्क हो 80% त माने 1:4 रेशियो हो माने 1:4 बट हम ऐड करचंती वाटर जेहेतु वाटर ऐड करचं ताले मिल्क पार्ट ता को सेम करया पडियो ए जो मिल्क पार्ट ता को सेम करिया 4 आउ 9 हला सेम कोन यांको एलसीएम होची 36 त माने फर्स्ट रेशियो रे मल्टीप्लाई करिया 4 याते मल्टीप्लाई करिया 9 नोआ रेशियो होची 4:36 9:36 ताले 4 रु 9 केते यूनिट ऐड करले 5 यूनिट हमें ऐड करले हला टोटल देखंतु 4 प्लस 36 होची 40 यूनिट्स ऑफ वैल्यू 200 तो 1 यूनिट रो वैल्यू 5 ताले ऐड करचंती हमें 5 यूनिट मिले 5 यूनिट रो वैल्यू केते हो 25 ऑप्शन सी क्वेश्चन 92 अ वेयर कैन बी बेंट इन फॉर्म ऑफ सर्कल ऑफ रेडियस होची एति की इफ इट इज बेंट इन फॉर्म ऑफ स्क्वायर व्हाट विल बी इट्स एरिया ओके बेंट करा होची बेंट करना बेंट करले बेसिकली कोन सेम रहबो पेरिमीटर सेम रहबो हला पेरिमीटर तो सर्कल रो सर्कमफेरेंस और स्क्वायर रो पेरिमीटर सेम होगा था सर्कल तर सर्कमफेरेंस फार्मूला कोन 2 बाय r 2 बाय 22 बाय 7 आउ r ता होची आपनकर 28 दिस इज इक्वल टू पेरिमीटर ऑफ स्क्वायर स्क्वायर रो पेरिमीटर केते 4 * साइड ठीक ताले दिस इज 4 4 4 चारि आडो कैंसिल ताले साइड ता केते असला साइड ऑफ स्क्वायर आपनकर असला 44 जदि साइड ऑफ स्क्वायर 44 असला ताले साइड स्क्वायर टा केते हो एरिया पचार छी 44 स्क्वायर 44 स्क्वायर टा केते हो दिस इज 1936 93 एवरेज एज ऑफ हस्बैंड एंड वाइफ होची 25 इयर्स 25 इयर्स में टोटल टा होची 50 वर्ष आफ्टर 6 इयर्स दे हैव वन ईयर चाइल्ड दे हैव वन ईयर चाइल्ड ओके 6 वर्ष परे हस्बैंड रो भी 6 वर्ष बढ़थियो वाइफ रो भी 6 वर्ष बढ़थियो माने टोटल टोटल बढ़थियो 12 वर्ष 62 हला चाइल्ड रो होची 1 ईयर टोटल हला 63 पचार छी कोन एवरेज एज ऑफ फैमिली ता माने 63 बाय तीनटा लोक फैमिली रे दिस इज 21 94 बोट कैन मूव 9 किलोमीटर पर आवर इन स्टिल वाटर इफ The river is running 3 km per hour. It takes 90 minutes to move to a place and back. How far is the place? Okay. गोटे होची आपनकर अपस्ट्रीम आ गोटे होची डाउनस्ट्रीम हला रिवर रो बोट रो स्पीड होची 9 किलोमीटर पर आवर रिवर रो होची 3 किलोमीटर पर आवर ताले अपस्ट्रीम स्पीड केते हेतिवो 9 माइनस 3 होची 6 डाउनस्ट्रीम हेतिवो 9 प्लस 3 होची 12 हला जेहेतु कहिची टेक 90 मिनट्स टू ए प्लेस एंड बैक त माने डिस्टेंस कांस्टेंट अछि जदि आपन कर टाइम टू डिस्टेंस डिस्टेंस कांस्टेंट थाए डिस्टेंस जदि कांस्टेंट थाए ताले स्पीड रेशियो टाइम रेशियो इनवर्स होई एठी हमें लिखिले कोन बिले हमें स्पीड रेशियो लिखिले ताले टाइम रेशियो कोन हेतिवो इनवर्स हेतिवो 12:6 हेतिवो व्हिच इज 2:1 ताले टाइम रेशियो हेतिवो 2:1 बुझचंदा नै गोटे प्लेस को जीवा पर रिटर्न आसीबो ताले कोन कांस्टेंट होची डिस्टेंस कांस्टेंट होची डिस्टेंस कांस्टेंट ले स्पीड रेशियो टाइम रेशियो इनवर्स ताले 2:1 होची टाइम रेशियो
তিনি ইউনিটর ভ্যালু আপনার দিয়েছি কে 90, তিনি ইউনিটর ভ্যালু যদি 90 তাহলে টু ইউনিটস ভ্যালু কে 60, 60 মিনিট হল তাহলে ঘন্টাটে, তার মানে ওয়ান আওয়ার রে হচ্ছে 6, তাহলে ডিস্টান্স কে 6 ইন্টু 1 6, অপশন সি। কোশ্চিন 95, সিম্পল ইন্টারেস্ট অন এ সম অফ মানি আট 10% পর অ্যানাম ফর 3 ইয়ার্স হচ্ছে 1500, 3 ইয়ার্সে 1500, প্রতি বর্ষ সেম রুয়ে এস আই, তাহলে বর্ষক হচ্ছে 500 হল। 10% পর অ্যানাম গোটে প্রিন্সিপালর 10% 500, তাহলে প্রিন্সিপালটা কেতে হইতি, প্রিন্সিপালটা হইতি 5000, আরে বুঝছো না, 5000 হইতি প্রিন্সিপাল, পচারছি ফাইন্ড দি কম্পাউন্ড ইন্টারেস্ট অন দি সেম সম সেম, ওকে 3 বর্ষ পাই পচারছি সিআই, 3 বর্ষর কোড হচ্ছে 331, প্রিন্সিপাল হচ্ছে 5000, রেট অফ ইন্টারেস্ট 10%, 10% 5000 কেতে 500, ইয়া 10% হচ্ছে 50, ইয়া 10% হচ্ছে 5, দিস ইজ 1500, দিস ইজ 150 এন্ড দিস ইজ 5, অ্যাড করলে কেতে হচ্ছে, দিস ইজ 1655, অপশন এ। 96, হরি রেড 7/15 পেজেস অফ এ বুক ইন ফার্স্ট উইক, 5/12 অফ রিমেনিং অফ দ্য বুক ইন সেকেন্ড উইক, ইফ দেয়ার আর 56 পেজেস আনরেড আফটার সেকেন্ড উইক, হাউ মেনি পেজেস আর দেয়ার ইন দ্য বুক। পরসেন্টেজর পরসেঞ্জ কি রেসিও ক্লাসে আপনার থিওরি ক্লাসে আপনার পড়াইবি, যেটি বি ফ্রাকশন নম্বর দিয়া হয়ে থাকে, আপনার টোটালটা সবাই মানতে, ডিনোমিনেটর প্রডক্ট কোণ কহিলি, ডিনোমিনেটর প্রডক্ট, ডিনোমিনেটর এলসিএম নুহ, ডিনোমিনেটর প্রডক্ট, ডিনোমিনেটর কেতে অছি, থরে 15 অছি আউ থরে অছি 12, ইয়াঙ্ক প্রডক্টটাকে মনা হয়ে টোটাল, দিস ইজ 180, ঠিক আছে 180 টোটাল হল, তাহলে চেক করদেবা 180 যদি পেজেস টোটাল পেজেসকে মানলি 180, এটা মানিলি, তার 7/15 চেক করুন কেতে হচ্ছে 12 ইন্টু দিস ইজ 12, 12 7 84, তার মানে ফার্স্ট উইকে হল 84, তারপরে 5/12 অফ রিমেনিং 180 রু 84 পড়েলা, বঞ্চে 96, 96 র 5/12 হচ্ছে 40, তার মানে আউ হল 40, অ্যাড করলে কেতে হচ্ছে এটা, দিস ইজ 124, আর বঞ্চিলা কেতে বঞ্চিলা 56, 56 ই 80 অছি না রিমেনিং হল, তার মানে স্যাটিসফাই করে যাচ্ছে 180 হবে আনসার। কোণ 97, সম অফ টু নম্বরস হচ্ছে 42 এন্ড দি এইচসিএফ এন্ড এলসিএম অফ দিস নম্বরস হচ্ছে 6/72 রেসপেক্টিভলি, হোয়াট ইজ দি সম অফ রেসিপ্রোকাল অফ দিস নম্বরস, ওকে সম অফ টু নম্বরস হচ্ছে 42, এইচসিএফটা হচ্ছে কেতে 6, তাহলে গোটে নম্বর অছি 6x, গোটে নম্বর হবো 6x, আর গোটে নম্বর কু মু আজিম করিবি 6y, হোয়ার x এন্ড y আর কো প্রাইম টু ইচ আদার, এইটা হচ্ছে আপনার প্রথম নম্বর, এইটা হচ্ছে সেকেন্ড নম্বর, ইয়াঙ্ক সম দেইছি কেতে বিলে 42, তার মানে x প্লাস y আপনার আসলা 7, বুঝি পারলে, হোয়ার x এন্ড y আর কো প্রাইম টু ইচ আদার, ইয়ে গলা ফার্স্ট পার্ট, সেকেন্ড পার্ট হচ্ছে তাঙ্ক এলসিএম দেইছি 72, তার মানে মু কই পারিবি 6xy টা দেইছি 72, হোয়ার x এন্ড y আর কো প্রাইম টু ইচ আদার, তাহলে xy র ভ্যালু কেতে হলা 12 6 72 মানে 12, ঠিক আছে, কেউ দুইটা নম্বর র সম হচ্ছে 7 আর প্রডক্ট 12, কোণ 4 আর 3, 4 আর 3, আর 4 আর 3 কো প্রাইম বি আছে, তার মানে স্যাটিসফাই করে যাচ্ছে, তার মানে নম্বরস কোণ হবো 6 ইন্টু 4 গোটে হচ্ছে 24, আর গোটে 6 ইন্টু 3 18, ইয়াঙ্কর রেসিপ্রোকাল কহিছি, কলে কেতে হচ্ছে, দিস ইজ 72, 72 গলে দিস ইজ 3 প্লাস 4 হচ্ছে 7/72, অপশন এ। নম্বর সিস্টেমর টিকে কনসেপ্ট আপনার ক্লিয়ার দরকার, হলা বুঝি পারলে তো কাহিঁকি এটা কলি, হ্যাঁ এই পার্টটা যদি আপনার নম্বর সিস্টেম কনসেপ্ট ক্লিয়ার অছি তাহলে বুঝিপারিবে, এই যে এইচ এক্স ওয়াই ইকুয়াল টু এলসিএম, হোয়ার এইচ ইজ দ্য এইচসিএফ, এক্স এন্ড ওয়াই আর কো-প্রাইম টু ইচ আদার, বুঝিপারলে। 98, ফ্রম পয়েন্ট অন লেবল গ্রাউন্ড দি অ্যাঙ্গেল অফ এলিভেশন অফ টপ অফ এ টাওয়ার হচ্ছে 60 ডিগ্রি, ইফ দ্য টাওয়ার ইজ 346 মিটার হাই, ডিস্টেন্স অফ দি পয়েন্ট ফ্রম দি ফুট অফ দি টাওয়ার, বহুত সিম্পল, এটা হচ্ছে 30-60-90 ট্রাঙ্গেল, আপনার টিকে কনসেপ্ট মু অলরেডি জিওমেট্রিতে পড়াইলি, বট স্টিল মু টিকে কহিদেবি, হল ধরন্তু এটা হচ্ছে 60 ডিগ্রি, এটা হচ্ছে 30 ডিগ্রি, এটা ওভারঅল কোশ্চিন দিলে, হল এটা 30 ডিগ্রি, এটা হবো 90 ডিগ্রি, ঠিক, 90 অপোজিটটা যদি থাকে এক্স, 30 অপোজিটটা হয়ে তার হাফ এক্স বাই টু, আর 60 অপোজিটটা হয়ে তার রুট 3 টাইমস, রুট 3/2 এক্স, এই রেসিওরে রহে সাইডস, বুঝলা, ওয়েন ইটস এ 30-60-90 ট্রাঙ্গেল, তাহলে যদি এটা আপনার বুঝলে তাহলে এটা আমি করে দেওয়া বহুত সিম্পল, এটা 30-60-90 ট্রাঙ্গেল, 60 ডিগ্রি অছি, তা অপোজিট আপনার দিয়েছি 346, হল তাহলে 30 ডিগ্রি, 30 ডিগ্রি এইটা থিব, তা অপোজিটটা কেতে হব, হব 346 বাই রুট 3, ঠিক, তার মানে রুট 3 র ভ্যালু দিয়েছি 1.73, 346 বাই 1.73 হচ্ছে 200,
ଏତେ ଜିନିଷ କରିବାର ନଥିଲା, ଯାହାକୁ ଏ କନସେପ୍ଟ ଜଣା ଥିବ ସେ ଦେଖୁ ଦେଖୁ ଆନ୍ସର ମାର୍କ କରିଦେବ 200, ଯେଉଁଠି ଅଲଗା ପିଲା ସଲ୍ଭ କରିବେ ୟାକୁ 2 ମିନିଟ୍ ଲାଗିବ ତାଙ୍କୁ, ହେଲା। ଭାବୁଛି ଆମ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ଥିବ ସେ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଓରାଲି କରନା ପଳେଇବ। ନେକ୍ସଟ କୋଶ୍ଚିନ୍ 99, 60% ଅଫ୍ ଦିସ୍, ଏଇଟା ତ ଆପଣ ନିଜେ କରିପାରିବେ, ଏଇଟା ସିମ୍ପଲ ହୋମୱାର୍କ, ଏଇଟା ମୁଁ କରିବିନି। ଏଇଟା ଓରାଲ କୋଶ୍ଚିନ୍, ଏଇଟା କ'ଣ, ଏଇଟା ଛୋଟ ଛୁଆ କୋଶ୍ଚିନ୍। କୋଶ୍ଚିନ୍ 100 କ'ଣ କହିଛି ଏଠି, ଏ ଇନଭେଷ୍ଟ 20% ମୋର ଦ୍ୟାନ୍ ବି, ଏ ଇଜ୍ ଟୁ ବି, ହେଲା 20% ମୋର ଦ୍ୟାନ୍ ବି, 20% ହେଉଛି 1/5, ତ ଏଇଟା ହେଉଛି 5, ଏଇଟା ହେବ 6। ତାପରେ ବି ଇନଭେଷ୍ଟେଡ 25% ଲେସ୍ ଦ୍ୟାନ୍ ସି, ବି ଇଜ୍ ଟୁ ସି, କମ୍ପାରିଜନ୍ କରାହେଇଛି ଦ୍ୟାନ୍ ସି, ସି ଯଦି ହେଲା 4, ଦିସ୍ ହାଜ୍ ଟୁ ବି 3, ହେଲା। ଏଇଠି ବିଟା 5 ଅଛି, ଏଇଠି 3 ଅଛି, ମର୍ଜ କେମିତି କରିବା, ୟାଧିରେ ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଏ କରିବା 5, ୟାଧିରେ ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଏ କରିବା 3, ତାହେଲେ ରେସିଓ ମର୍ଜ ହେଇଯିବ, କେତେ ହେଉଛି, ତାହେଲେ ଏ ଇଜ୍ ଟୁ ବି ଇଜ୍ ଟୁ ସି ରେସିଓ କେତେ ହେଲା, 18 ଇଜ୍ ଟୁ 15 ଇଜ୍ ଟୁ 20, ହେଲା। କହିଛି ଟୋଟାଲ ସମ୍ ଅଫ୍ ଦ ଇନଭେଷ୍ଟମେଣ୍ଟ ହେଉଛି 2650, ଟୋଟାଲଟା କେତେ ହେଉଛି ପିଲେ, ଟୋଟାଲଟା ହେଉଛି 35, 35 ପ୍ଲସ 18, ତା ମାନେ 35 ପ୍ଲସ 18 ମାନେ 53, ହେଲା। 53 ୟୁନିଟ୍ସ ଭ୍ୟାଲୁ ଦେଇଛି, 53 ୟୁନିଟ୍ସ ଭ୍ୟାଲୁ ଦେଇଛି ଆପଣଙ୍କୁ 2650। ତାହେଲେ 1 ୟୁନିଟ୍ର ଭ୍ୟାଲୁ କେତେ, 5 ହେଲେ 5, ହଁ ଠିକ୍ ଅଛି, ତାହେଲେ 1 ୟୁନିଟ୍ର ଭ୍ୟାଲୁ ହେଉଛି 50, ରାଇଟ୍। ପଚାରିଛି କ'ଣ, ହ୍ୱାଟ ଆମାଉଣ୍ଟ ବି ଇନଭେଷ୍ଟେଡ, ବିର ଇନଭେଷ୍ଟମେଣ୍ଟ ମାନେ 15 ୟୁନିଟ୍, 15 ଇଣ୍ଟୁ 50 ହେଉଛି କେତେ, 750, ଅପସନ୍। ସୋ ଏଠି କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ପେପର ଆମେ ସଲ୍ଭ କରିଦେଲେ, ହେଲା। ଏଇଟା ହେଉଛି ରେଭିନ୍ୟୁ ଇନ୍ସପେକ୍ଟର 2021, ହେଲା। ସବୁ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଆମେ ଏକ୍ଜାମ୍ ଆପ୍ରୋଚ୍ କରିଛନ୍ତି, ପରୀକ୍ଷା ଯେମିତି କରିବା କଥା, ପୁରା ବେସିକ୍ ଆପ୍ରୋଚ୍ କଲେ ପରୀକ୍ଷା ବି କ୍ଲିୟର ହେବନି। ବେସିକ୍ ପାଇଁ ଆପଣ ଆମର ବେସିକ୍ ଭିଡ଼ିଓ ଚେକ୍ କରିବେ, ସବୁ ଜିନିଷ କ୍ରିଷ୍ଟାଲ୍ କ୍ଲିୟର ହେଇଯିବ। ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ସୋ ମଚ୍।